चीनी शहरों में खांसी और बुखार की दवा फरोख्त करने पर पाबंदी आयद। बीजिंग। चीन ने मोहल्लिक कोरोना वायरस की रोकथाम के सिलसिले में ऐसे इक़दाम भी उठाना शुरू कर दिए हैं जो मुमकिन तौर पर पुरखतर साबित हो सकते हैं। तफसीलात के मुताबिक चीन ने कोरोना वायरस की वबा का शिकार मजीद मरीजों की तशखीस के लिए मुमकिन पुरखतर इक़दाम भी शुरू कर दिए हैं। इस सिलसिले में चीन के 3 शहरों में खांसी और बुखार की दवाओं की फरोख्त पर पाबंदी आयद कर दी गई है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान 3 शहरों ने ऐलान कर दिया है कि वो बुखार और खांसी की दवाएं फरोख्त करने पर पाबंदी लगा रही हैं। चूँकि बुखार और खांसी नए वायरस की बड़ी इलामात हैं, इसलिए लोग इनके इलाज के लिए घर में रहते हैं। अपना इलाज खुद करने की बजाय हॉस्पिटल्स का रुख करें, जिससे कोरोना वायरस के मरीजों की फौरन निशानदेही हो सकेगी। डॉक्टर्स का कहना है कि कोरोना वायरस की दीगर इलामात में पट्टों का दर्द और सांस की तंगी शामिल है, जो शिद्दत अख्तियार करके सांस की नाली की शदीद तकलीफ का बायस बनती है। इस सिलसिले में 10 मिलियन आबादी के शहर हांगजू ने जुमे को ऐलान किया कि कोरोना वायरस मैनेजमेंट टीम की तजवीज़ पर शहर की तमाम फार्मेसियों में बुखार और खांसी की दवाओं की फरोख्त रोक दी गई है। इस पाबंदी पर तब तक अमल किया जाएगा जब तक शहर सेहत आमा के खतरे से दोचार है। बुखार और खांसी में मुब्तला शहरियों से कहा गया कि वो इलाज के लिए हॉस्पिटल जाएं। इसके बाद जनूबी चीन के दो मजीद शहरों ननगबू और सान्या ने भी ऐलान किया है कि वो खांसी और बुखार की अदवायात की फरोख्त पर पाबंदी लगा रही हैं, ताकि कोरोना वायरस को बेहतर तौर पर ट्रैक किया जा सके और बर वक्त इलाज हो सके। दूसरी तरफ जनूबी गवांग डोंग सूबे ने अपने शहरियों को हिदायत की है कि वो मेडिकल स्टोर्स पर खांसी और बुखार के लिए अदवायात खरीदते वक्त अपने असल नाम जरूर लिखवाएं, ताकि हम इसका फॉलो अप कर सकें। याद रहे कि चीन का हेल्थ कमीशन पहले ही ऐलान कर चुका है कि बुखार में मुब्तला लोग अगर टेस्ट के दौरान व्हाइट ब्लड सेल्स में कमी देखें या इन्हें नमूनिया तशखीस हो तो इन्हें हॉस्पिटल का रुख करना चाहिए। WHO ने भी ऐलान किया था कि चीन में लोग अगर बुखार, खांसी और सांस में तंगी महसूस करें तो उन्हें फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए हॉस्पिटल जाना चाहिए।